हेलो दोस्तों, वेलकम टू ग्लासोनॉमिक। आज मैं दिखाने वाला हूँ वर्किंग कैसे करती हैं हमारी मशीन्स। कटिंग कैसे होती है, सीएनसी कैसे होती है और काउंटर होल वगैरह कैसे होता है। अभी हमें एक ऑर्डर रिसीव हुआ है, गुवाहाटी का रहने वाला है। और हमारे इन क्लाइंट को भी सैटिन ब्लैक में ही कलर पसंद आया है। जो मैक्सिमम ऑर्डर हमारे पास आ रहे हैं सैटिन ब्लैक के ही आ रहे हैं। अभी हमने कॉर्नर के काउंटर होल मार लिए हैं, माल पूरा काट लिया है हमने। कटिंग करने के बाद हम सीएनसी कटिंग करते हैं। सीएनसी कटिंग में सर बहुत स्क्रैप निकलता है, बहुत ज़्यादा। बट हम परेशान होते हैं इसको करके। बट फाइनली जब इसका लुकआउट आता है तो हमें खुशी मिलती है कि हाँ, एक अच्छा काम हमने कर दिया है और फिनिशिंग अच्छी रह गई है। अभी इसके जॉइंट्स आप देख रहे हैं, जॉइंट होते हैं बहुत ही फाइन होते हैं। और जो इसके कॉर्नर के जो काउंटर होते हैं बहुत अच्छे होते हैं। अभी ये सारा का सारा रेडी है। इस प्रकार के ऑर्डर के लिए हमें आप कॉल कॉन्टैक्ट करके हमारी टीम से बात कर सकते हैं और ये ऑर्डर अवेल कर सकते हैं। थैंक यू सो मच।